अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आप लोगों को चिकन कोरमा बनाना सिखा रही हूँ जो बहुत जल्दी बन जाए, यानी इंस्टेंट चिकन कोरमा जो जल्द से जल्द बन के तैयार हो जाए। तो उसके लिए मैंने ये आधा किलो चिकन ली, जिसे धो के साफ़ कर ली हूँ। और ये 4 बड़ी बड़ी प्याज थी, जिसे मैंने ब्राउन कर ली, यानी बरिस्ता बना ली। और इसे हाथों से मैंने मसल ली। जब ये गर्म थी तभी ये अच्छे से मसलाओं में आ जाती है, इसलिए मैंने वही टाइम इससे मसल ली थी। आप चाहे तो इसे मिक्सर में भी पीस सकते हैं, लेकिन मैंने इसे हाथों से मसल ली हूँ। और ये है 5 से 6 बादाम है, ये काजू है 5 से 6, और ये है तिल, ये है 1 टेबल स्पून। और ये है ड्राई कोकोनट, जिसका मैंने ये जो काला वाला परत होता है इस तरह से वो मैंने निकाल ली हूँ। तो ये है 1 टेबल स्पून। ये सबको हम भिगा के पीस लेंगे। और ये है कुछ ड्राई मसाले। तो इसमें है धनिया पाउडर 2 टेबल स्पून, काश्मीरी मिर्च है ये लाल करने के लिए, हमारा कोरमा अच्छा दिखने के लिए 1 टेबल स्पून। और ये है तेज़ वाली लाल मिर्ची, ये भी 1 टेबल स्पून है। आधा टीस्पून ये हल्दी है, आधा टीस्पून ज़ीरा पाउडर है, आधा टीस्पून गरम मसाला और आधा टीस्पून काली मिरी पाउडर है। और ये है सारे खड़े मसाले जो भी आपके घर में मौजूद हो, जैसे तेज़ पत्ता, ज़ीरा, काली मिरी, लौंग, बड़ी इलायची, छोटी इलायची, दालचीनी, बदियान का फूल, 2-2, 3-3 आप इस्तेमाल कर सकते हैं। अदरक लहसुन का पेस्ट है 1.5 टेबल स्पून, 100 ग्राम दही, और हरी मिर्ची है 5 से 6 इस तरह से चीरा लगी हुई। 1 मिनट। हरा धनिया है गार्निश करने के लिए, नमक है टेस्ट के हिसाब से लेंगे। और ये है अदरक, ये भी मैंने लंबी लंबी काट ली हूँ गार्निश करने के लिए। तो सबसे पहले हम इसको पीस लेते हैं। ये वही पतीली है जिसमें मैंने बरिस्ता बनाई थी, यानी अपने प्याज को फ्राई करी थी। तो ये वही तेल है जिसे मैं इस्तेमाल कर रही हूँ। तो इसमें मैंने 2 टेबल स्पून घी का भी इस्तेमाल कर रही हूँ। आप चाहे तो असली घी भी इस्तेमाल कर सकते हैं, मैं फ़िलहाल डालडा इस्तेमाल कर रही हूँ। अच्छा तेल और घी दोनों अच्छा गर्म हो जाएगा तो हम अपने जो ये खड़े मसाले थे वो इसमें डालेंगे। और ये थोड़ा इस तरह से इसमें आवाज़ आने लगेगी और खुशबू आने लगेगी, तो हम इसमें अपना चिकन डालेंगे। ये देखिए इसमें से खुशबू आने लगी। और अभी हमें गैस को फास्ट ही रखना है, हम अपने गैस को स्लो नहीं करेंगे। जब हम इसमें चिकन डालेंगे तो हम अपने गैस को फास्ट रखेंगे। चिकन का जो कलर है वो होने देंगे चेंज फास्ट गैस पे ही। इस तरह से देखिए जब इसका कलर चेंज हो जाएगा तो हम इसमें नमक और अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे। ये देखिए चिकन का जो कलर है वो हो गया है चेंज। अब हम इसमें डालेंगे हमारा अदरक लहसुन का पेस्ट और साथ में डालेंगे नमक टेस्ट के हिसाब से। गैस को हमें स्लो नहीं करना है, फास्ट गैस में ही पकाना है। टेस्ट के हिसाब से मैंने नमक डाल दी हूँ। अब इसे हम अच्छे से चलाएंगे। जब मैं आप लोगों को मसाला बताई थी मुझे बहुत खस्ता लग रहा था, इसलिए मैं शायद सही तरीके से नहीं बता पाई हूँ। जिन लोगों को समझ में नहीं आ रहा है उन लोगों के लिए मैं बता दूँ। अगर आप चाहें तो इसे सिर्फ बादाम में भी बना सकते हैं, लेकिन उसके छिलके निकाल के उसे पीसना। अगर आप चाहें तो इसे काजू में भी बना सकते हैं, काजू को भी अच्छा बारीक पीस लेना। मैं मेरा जो कोरमा है ज़्यादा गाढ़ा करने के लिए 3-4 चीज़ का इस्तेमाल कर रही हूँ, जिसमें ड्राई कोकोनट भी है। आप चाहे तो उसे भी आप इग्नोर कर सकते हैं। अब ये धनिया पाउडर डालूँगी, गरम मसाला पाउडर, ज़ीरा पाउडर, काली मिरी पाउडर, हल्दी और कश्मीरी लाल मिर्च, और ये तेज़ वाली लाल मिर्च डाल के इसे मैं फास्ट गैस पे ही भूनूंगी। गैस को हमें स्लो नहीं करना है।
तरह से मुसलसल चलाते रहना है। ये देखिए अब हम इसमें डालेंगे दही, और ये जो हमारा बरिस्ता बना हुआ है वो सबसे पहले हम डाल देंगे हरी मिर्ची, और फिर इसमें हम दही मिला के इसे अच्छे से मिला लेंगे। फिर हम अपने ये चिकन के मसाले में से डालेंगे। इसे आप बिल्कुल भी चलाना भूलिए नहीं, इसे चलाते रहिए। अगर आपको लग रहा है कि मसाला लग रहा है तो आप इस समय गैस को स्लो कर सकते हैं, क्योंकि अभी हम दही में बरिस्ता मिला रहे हैं, इसलिए पहले से मिला के रखेंगे तो हमें गैस स्लो करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। मैं आप लोगों को बताने के लिए अभी मिला रही हूँ। इस तरह से हमें इसे मिलाना है अच्छे से। ये देखिए अब हम इसे अपने मसाले में डाल देंगे और इसे भी अच्छे से भूनने देंगे इस तरह से। अब हम इसे वापस गैस को फास्ट करेंगे और इसे अच्छे से मिला लेंगे। ये देखिए इस तरह से हमें इसे मिलाना है। जब ये अच्छी तरह से मिल जाए तो हम इसमें 2 टेबलस्पून तेल डालेंगे और इसे मसाले को ढक के थोड़ा देर के लिए भूनने के लिए रख देंगे। ज़्यादा नहीं, सिर्फ 2 टेबलस्पून। और मैं अब गैस का फ्लेम कर रही हूँ कम, और हम अब डालेंगे 2 टेबलस्पून तेल। ज़्यादा नहीं डालना है हमें। ये देखिए इतना हम डाल देंगे पानी, 2 टेबलस्पून के लगभग। अच्छे से ऊपर नीचे मसाले को चलाएंगे और इसको ज़्यादा नहीं, जब तक हमारा चिकन गल नहीं जाता है, ज़्यादा नहीं, 5 मिनट में हमारा चिकन गल जाएगा, तब तक हम इसको ढक के अच्छा मसाले के साथ भून लेते हैं इस तरह से। 5 मिनट हो गया है हमें मसाला भूनते हुए। बीच में मैंने इसे एक बार चेक भी करी थी तो मसाला लग रहा नहीं था। अब हम इसमें डालेंगे हमारे ये पिसे हुए मसाले, काजू और बादाम, ये डालेंगे। थोड़ा हरा धनिया डालेंगे और इसे फिर से हम अच्छे से मिला के 2 मिनट के लिए और भूनने के लिए इसे अभी हम रखेंगे। अगर आप लोगों को मेरी रेसिपी पसंद आ रही है तो मुझे लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और मेरा वीडियो प्लीज़ पूरा देखिए। इस तरह से हमें अभी इसे और 2 मिनट भूनना है। ये देखिए 2 मिनट हो गया है। अब हम इसमें डालेंगे, हमें जितनी ग्रेवी चाहिए, हमें जितना अपना कोरमा चाहिए उतना पानी। तो याद रखिए हमें इसमें गर्म पानी डालना है। जब भी आप कोई भी कोरमा बनाएं, कोई भी ग्रेवी वाली चीज़ डालें तो उसमें ठंडा पानी का इस्तेमाल ना करें, क्योंकि जो वो हमारी जो ग्रेवी का कलर है वो एकदम अलग हो जाता है। तो मैं इसमें डालूँगी आधा गिलास पानी। आप लोग अपने हिसाब से डालना। मेरा आधा गिलास पानी, जितना आपको ग्रेवी चाहिए। ये देखिए कितनी जल्दी हमारा कोरमा तैयार हो गया है। 15 से 20 मिनट के अंदर ये कोरमा तैयार हो गया है। आप लोगों को बहुत पसंद आएगा और बिल्कुल भी परेशानी वाला कोरमा नहीं है, झटपट बनने वाला कोरमा है ये। अगर आप लोग और पानी डालना चाहते हैं तो इसमें और पानी आप लोग अपने टेस्ट के हिसाब से डाल सकते हैं। मैं थोड़ा अभी और डाल रही हूँ क्योंकि मैं इसे खाऊंगी चावल के साथ और ये नान के साथ भी बहुत अच्छा लगता है। ये देखिए अब हम इसमें आने देंगे एक बॉयल और हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा केवड़ा वाटर या केवड़ा एसेंस।
तो मैं एसेंस का इस्तेमाल कर रही हूँ, चंद कतरे। आप चाहे तो वाटर भी इस्तेमाल कर सकते हैं, 1 टेबलस्पून या आधा टीस्पून के लगभग। अब हम इसे करेंगे डिश आउट। ये देखिए, हम करेंगे इसे हरा धनिया से गार्निश। ये देखिए, और इसमें मैं डालूंगी अदरक, जो मैंने इस तरह से बारीक काट के रखी हूँ।